दादी अपने घर का सारा खाना खा जाती हैं, लेकिन फिर भी उनका पेट नहीं भरता। गुस्से में वो अपने नन्हे पीले पप्पी को बाहर भेजती हैं खाना लाने। बेचारा पप्पी उदास होकर निकलता है और रास्ते में उसे एक चमकता हुआ सिक्का मिलता है। वो उसे जमीन में बो देता है और हर दिन पानी देता है। धीरे धीरे वहाँ एक पैसों का पेड़ उग आता है। पप्पी उस पेड़ से नोट तोड़कर दादी के लिए खाना लेने जाता है, लेकिन जब लौटता है तो देखता है कि तेज तूफान में पेड़ टूट चुका है। वो फूट फूट कर रोता है क्योंकि किसी ने वीडियो को लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया। उसका सारा प्यार और मेहनत बेकार चला गया।